फेफड़ों में जमा कफ को कैसे निकालें? नंबर 1, आप नींबू की चाय लेमन टी का प्रयोग कर सकते हैं। लेमन टी कफ को आसानी से बाहर निकालती है। नंबर 2, तुलसी अदरक की चाय पीना। तुलसी अदरक की चाय भी कफ को पिघलाकर आसानी से बाहर निकालती है। नंबर 3, गर्म पानी। गर्म पानी बहुत इंपॉर्टेंट है बलगम कफ को साफ करने के लिए। नंबर 4, भाप लेना, स्टीम लेना। स्टीम से भी अंदर जमा हुआ कफ आसानी से बाहर आता है। नंबर 5, प्याज प्लस 1 नींबू का रस प्लस 1 चम्मच शहद की चाय को अच्छे से उबाल कर पीना। ये बहुत फायदा करता है कफ निकालने में। और नंबर 6, गार्गलिंग करना यानी गरारे करना। गरारे करने से भी कफ आसानी से बाहर निकल आता है। ऐसे वीडियो रोजाना देखने के लिए बी हैप्पी 2 को लाइक और सब्सक्राइब करें।